नमस्कार दोस्त, आज हम ये ब्लूटूथ बनाएंगे। ये ब्लूटूथ में साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, तो चलिए मैं इसे फटाफट से खोल लेता हूँ। इसका बैटरी का तार टूटा हुआ है, इसे जोड़ लेते हैं। और इसके ऑडियो आईसी भी फटे हुए हैं। बाकी इसमें हम एक्सटर्नल 5 वोल्टेज का ऑडियो किट इंस्टॉल करके इस ब्लूटूथ को सही करने वाले हैं। इसमें हेडफोन को हम ऑक्स लीड बनाएंगे। इस हेडफोन के दोनों स्पीकर को काट कर इसे ही ऑक्सलेट बनाना है। तो चलिए डायरेक्ट हम 5 वोल्टेज के ऑडियो किट में इस हेडफोन के ऊपरी वाले सिरे को ऑक्स इन वाले स्थान पर सोल्ड करते हैं और आपको आवाज़ सुनाते हैं कि यह ब्लूटूथ चलता है कि नहीं। यह 5 वोल्टेज का किट है। इसमें दोनों स्पीकर सही तरीक़ा से बच जाएंगे। तो इसको 5 वोल्टेज का सप्लाई मैं इसी प्लेट से दिया हूँ, जो इसका पुराना आईसी फटा हुआ प्लेट था। इसका ऑपरेटिंग सिस्टम आईसी भी काम नहीं कर रहा था, इसीलिए हम ऐसा जुगाड़ लगाए हैं। इस किट में से चालू बंद करने के लिए बन रहा है, तो हम इसे ब्लूटूथ वाला भी नहीं बना सकते थे, इसीलिए इसको ऑक्स सिस्टम वाला डायरेक्ट बनाए हैं। हम इसी किट से 5 वोल्टेज इसको दिए हैं। देखते हैं यह ब्लूटूथ कितना ज़ोर से बजता है। अगर आपको यह पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आप भी इस तरह के जुगाड़ किसी भी ब्लूटूथ में कर सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको।